subscribe and like this channel. Assalamu alaikum. Welcome to my channel. Today we are learn about domestic animals. आज हम domestic animals के बारे में पढ़ेंगे. What are domestic animals? Domestic animals क्या हैं? डोमेस्टिक एनिमल्स वो जानवर हैं जिनको हम पालते भी हैं और उनसे हम काम भी लेते हैं. उनको पाला भी जाता है और उनसे हमें काम भी मिलता है, मदद भी मिलती है. जैसे कि मुर्गी वगैरह है, मुर्गी से हमें अंडे मिलते हैं और वो अंडे हमें खाने के बाद ताकत मिलती है. इसी तरह गाय हैं, गाय से हमें दूध मिलता है और वो दूध पीने के बाद हमें प्रोटीन हासिल होता है. इसी तरह बहुत से डोमेस्टिक एनिमल्स हैं. चलें कुछ डोमेस्टिक एनिमल्स पढ़ते हैं और देखते हैं. काव, काव यानी गाय. काव से हमें मिल्क प्रोवाइड होता है जो हम पीते हैं और उसमें बहुत प्रोटीन होता है. इसके अलावा गाय से हमें गोश्त भी हासिल होता है. डंकी, डंकी यानी गधा. गधा हमारे इस काम आता है कि वो सामान लाद के यहाँ से वहाँ करता है. गधे के ऊपर सामान लादा जाता है और इससे हमें बहुत मदद मिलती है. ये एक हेल्पफुल एनिमल है. हॉर्स, हॉर्स यानी घोड़ा. घोड़ा भी हमारे सामान लादने के ही काम आता है. इस पे भी सामान लादा जाता है. हैन, हैन यानी मुर्गी. मुर्गी अंडे देती है. इसके अलावा मुर्गी का गोश्त भी होता है जो खाया जाता है और अंडे देती है जिससे हमें ताकत मिलती है. शिप, शिप यानी दुम्बा. दुम्बे के खाल से रुई बनती है और रुई से बहुत गर्म कपड़े बने जाते हैं. इसके अलावा दुम्बे का दूध भी बहुत फ़ायदेमंद होता है और दुम्बे का गोश्त भी खाया जाता है. दुम्बे से हमें तीन फ़ायदे मिलते हैं. गॉड, गॉड यानी बकरी. बकरी से हमें क्या फ़ायदा होता है? बकरी का दूध बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है. इसके अलावा बकरी का गोश्त भी खाया जाता है जो बहुत फ़ायदेमंद होता है. कैट, कैट यानी बिल्ली. बिल्ली हमारी मुहाफ़िज़ है, हमारी हिफाजत करती है. डॉग, डॉग यानी कुत्ता. कुत्ता एक वफ़ादार जानवर है और वो हमारी प्रोटेक्शन करता है, हमारा मुहाफ़िज़ होता है. कैमल, कैमल यानी ऊँट. ऊँट से हमें दूध मिलता है और वो दूध बहुत ज़्यादा सेहत के लिए अच्छा होता है. इसके अलावा ऊँट का गोश्त बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है. अमूमन ऊँट को सामान की आमद और रफ्त के लिए इस्तेमाल किया जाता है. बफेलो, बफेलो यानी भैंसा. भैंसा से भी हमें दूध हासिल होता है और इसका दूध भी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है. डक, डक यानी बत्तख. बत्तख के अंडे होते हैं. बत्तख से हमें क्या हासिल होता है? बत्तख से हमें अंडे हासिल होते हैं और बत्तख के अंडे भी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं. तुर्के, तुर्के को उर्दू में तुर्के ही कहा जाता है. तुर्के के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और मिनरल और विटामिन से माला माल होता है. तुर्के के गोश्त की चिकनाई बहुत कम होती है. इसमें लो फैट होता है. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा.